Hey, what's up? And today I'm going to do this video in my bathroom. And today's video is very special one because it's a challenge video. I have to use 10 products from men section. And I don't know, I have no idea about what are the things I'm going to use because I have very sensitive skin, so I don't know I'm going to use men's products on my skin or what. So let's see, not what to do, let's get into the video. Okay, before that I'm going to show you a little bit of my washroom, how it look like. As you can see, I have this one telephone shower, and here one more shower is there, and these are also showers. It comes like this. Okay, I'll show you. Okay, water is coming out. There are six these things, showers, and one more is there. It's a tap. ये मेरा छोटा सा tour मेरे bathroom का. और not further to do, let's get into the video. So, सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मेरे हस्बैंड के पास क्या क्या प्रोडक्ट्स हैं जो वो यूज़ करता है, जिनमें से मुझे 10 चीज़ें यूज़ करनी हैं अपने ऊपर. So, let's start, I'll show you. Okay, these are the products like Acne Clear Oil Control. It's a face wash, and then again it's also face wash. So can I use two face wash? You can't. Okay, then again what is it? It's a okay, it's a mask. So I can use this also, and from these two I can use one. So here two products, and some what else he having? Old Spice, I don't use this one. Castor oil, can I use this? You can't. Okay, what's it? Shaving cream, no, I don't want to use this. Okay, shaving cream, I don't know. You can use my brush. Brush, I'm not gonna use it. I don't know how I'm going to complete this challenge of using 10 products from men's section. You can't. Let's search some more product what he has. These are the products he is having. Okay guys, let's start counting and see. I'll find 10 products. Toothpaste. There should be mandatory. Okay. तो सबसे पहले क्या से स्टार्ट करूँ? Yes, the first product I'm going to use is his shaving cream. I'm going to shave my hand with his shaving cream. Foam करना पड़ता है क्या? I think इसको थोड़ा सा foam करना पड़ता है. Yes. This one is my first product. Ta-da! And my second product is his razor. Wow, इससे बहुत स्मूथ भी हो जाता है. Nice, I like it. Next time से शायद मैं यही use करने वाली हूँ उसके razors. Joking guys, we have our own razor. तो ये मैंने wash कर लिया, तो मेरा ये दो product हो गया और ये बहुत ही clean shave हुआ है. So for two products, third product can I use oil? No, no mandatory on it. No shampoo, no. उसमें the word man लिखा हुआ होना होगा. तो फिर मेरा जो अगला प्रोडक्ट होगा इज दिस. ये फिलिप्स का है. हाउ कैन आई यूज दिस वन?
मैं अपने बालों को ट्रिम करने के लिए ये जो मेरा थर्ड प्रोडक्ट है इसको यूज़ कर सकती हूँ, और इसको यूज़ करना बहुत ही आसान है। इसको आप अपने बालों को ऐसे रोल एंड रोल कर लीजिए इस तरीके से, एंड देन स्टार्ट द ट्रिमर। So what I'm going to use next, let's see। इसमें से मुझे सबसे फर्स्ट तो ढूंढना पड़ेगा जिसमें कि मैन लिखा हो। यस, द मैन कंपनी, निविया मैन, मैन डुओ। There should be men written on it. Oh please! इसमें कहीं men लिखा हुआ नहीं है, तो ये नहीं होगा। और men इसमें भी कहीं men लिखा हुआ नहीं है। Okay, let's start with these perfumes I'm going to use. Can I count perfume and deo as two? Oh no. Let's check kiska smell acha hai. Wow, this smells really nice. It's like glance. Ye bhi bahut acha hai. Ye mujhe itna acha nahi laga. Ye प्योरली मैन जैसा स्मेल है, बट या आई एम श्योरली गोइंग टू यूज दिस निविया मैन डुओ बॉडी डिओड्राइजर। इसमें दो स्मेल आती है कि इसका जो लिक्विड है ये भी दो पार्ट में है, तो इसमें से दो स्मेल आती है। अगर हम इसे ऐसे शेक कर दें तो डिफरेंट स्मेल, एंड अगर इसको हम रख दें तो डिफरेंट स्मेल। सो आई लाइक दिस। द नेक्स्ट प्रोडक्ट आई एम गोइंग टू यूज इज प्रिकली हीट पाउडर और प्रोटेक्ट्स मैन पाउडर, सम टेलकम पाउडर। आई एम गोइंग टू यूज दिस। लेट्स गो टू आवर नेक्स्ट प्रोडक्ट, फेस वॉश। फेस वॉश को मैं देना चाहूँगी 7 out of 10, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट्स मैं आप लोगों को मैंने दिखाया वो सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक दिए होंगे। जो फेस वॉश मैंने आपको दिखाया वो आपकी स्किन को फ्रेश तो कर देता है, ऑयल फ्री भी कर देता है। अगर आपका ऑयली स्किन है तो ये फेस वॉश बहुत ही सही है, बट जैसे कि मेरा कॉम्बिनेशन स्किन है एंड इट्स नॉट दैट ऑयली वाला, तो मुझे वो सूट नहीं किया। वो मुझे ना थोड़ा सा ड्राई कर दिया है मेरे फेस को, एंड देन आफ्टर दैट वो मास्क जो मैंने लगाया था D10 मास्क, फॉर D10 मास्क आई वॉन्ट टू गिव इट 10 out of 10। एंड विद दिस माई स्किन रियली फील्स ऑसम। मुझे लगा नहीं था कि अगर मैं मेरे हस्बैंड का प्रोडक्ट्स भी अगर यूज़ करूँगी तो मुझे लगता था शायद वुमेन के स्किन में वो सूट नहीं करता होगा, बट इट्स रियली नॉट लाइक दैट। ये सूट कर गया है और मुझे लग रहा है टैनिंग भी हटी है। दिस ऑल्सो वर्क्स। तो आफ्टर डूइंग फेस वॉश एंड मास्क, नेक्स्ट प्रोडक्ट विल बी दिस मैन फेस क्रीम। ये फेयर एंड लवली का है, प्रत्यूष फेयर एंड लवली लगाता है, आई डोंट नो। वो कुछ प्रोडक्ट्स वो बदलते रहता है, चेंज करते रहता है अपने ऊपर, वो भी कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहता है सेम लाइक मी। तो इस बार उसके पास ये है मेंस का, मेंस फेयर एंड लवली इंस्टेंट ब्राइटनेस रैपिड एक्शन क्रीम। पता नहीं ये मेरे स्किन पे रैपिड एक्शन इसका होगा कि नहीं, लेट्स सी, ट्राई करके देखते हैं। तो मैं ये फर्स्ट टाइम कर रही हूँ अपने लाइफ टाइम में कि किसी लड़के का प्रोडक्ट मैं खुद यूज़ कर रही हूँ। ये हमने काफ़ी टाइम देखा है इन सम एड्स ऑल्सो और इन आर होम ऑल्सो, लाइक आर ब्रदर्स आर यूजिंग आर प्रोडक्ट्स
छुप छुपा के लड़कियों के प्रोडक्ट यूज़ करना, ये सारी चीज़ें तो होती है, बट लड़कियाँ कभी भी दे नेवर वॉन्ट टू ट्राई मैंस प्रोडक्ट कि वो कैसा है क्या है. बट तो मैंने सोचा चलो ट्राई करके देखते हैं, ये चैलेंज एक्सेप्ट करके देखती हूँ और इट्स फन, मुझे अच्छा लग रहा है, मज़ा आ रहा है. और ऐसा कुछ नहीं है, मेरे स्किन में भी सारी चीज़ें सूट भी हो रही है और कोई इतना बुरा प्रोडक्ट नहीं है उनका भी, उनका भी अच्छा प्रोडक्ट होता है. थोड़ा सा स्ट्रांग है हमारी प्रोडक्ट्स जो होती है उससे, उनका प्रोडक्ट थोड़ा सा स्ट्रांग है बट कोई वैसा हार्श नहीं है. इट्स नॉट दैट हार्श कि आप यूज़ ना कर पाओ और फीमेल स्किन में वो सूट ना करें. तो लेट्स ट्राई दिस. ये मैं अपना थोड़ा ये ब्लेमिश में भी लगाऊंगी, देखती हूँ कितना इंस्टेंट क्या रिजल्ट आता है इसका. फेस मास्क लगाने से तो सच में जो ब्लेमिश था वो चला गया है. जो टैनिंग हो रखी थी फेस मास्क लगाने से, जो सच में टैनिंग हो रखी थी वो चली गई है. बट लेट्स सी इनका जो क्रीम है वो मुझे सूट करता है कि नहीं. ये गाइस इट्स सेम लाइक फेयर एंड लवली फॉर वुमेन, जो गर्ल्स का या लेडीज का जो फेयर एंड लवली आता है इट्स सेम लाइक दैट. इसमें हल्का हल्का सा वो टिंगलिंग इफेक्ट है, आई थिंक वो इंस्टेंटली कुछ करने वाला है कमाल मेरे स्किन में. तो अब तक जो ये देखिए आप देख सकते हो मेरे स्किन में ये अच्छी तरह से अब्सॉर्ब हो गया है और या आई एम लुकिंग फ्रेश. कोई ऐसा ख़राब नहीं लग रहा है. हल्का सा जो दिमाग में हो रहा है कि क्योंकि मुझे पता है कि ये सारे जो मैं प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ वो मेंस प्रोडक्ट है, बट हाँ स्किन में तो ये सेम एज जो हम लोग अपना प्रोडक्ट यूज़ करते हैं वैसा ही काम कर रहा है. थोड़ा सा स्ट्रांग है ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगी, थोड़ा सा स्ट्रांग है हमारे क्रीम या हमारे फेस वॉश या हमारी जो मास्क होती है उनसे हल्का सा इनके इसमें टिंगलिंग इफेक्ट होता है. जो फेस वॉश मैंने यूज़ किया था उसमें भी वो हल्का सा कुछ टिंगलिंग सा था. जो मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है फ्रॉम माई हस्बैंड स्किन केयर प्रोडक्ट वो है ये निविया का लिप बाम है. इट्स निविया मैन एक्टिव केयर SPF 15. सो लेट्स ट्राई दिस. सेम वैसलीन काइंड ऑफ थिंग है, जस्ट इसका जो स्मेल है दैट आई डोंट लाइक. इसके साथ ही मेरे आई थिंक 9 प्रोडक्ट्स फिनिश्ड हो गए और जो मेरा फाइनल है दैट इज़ हिज क्लोथ्स. सो मैं रेडी होके आती हूँ उसके क्लोथ्स पहन के. तो एंड इट ऑल्सो हैज़ दैट टिंगलिंग इफेक्ट एंड आई थिंक इट्स 8 out of 10 क्योंकि ये मेरे स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब हो गया है एंड इट्स वेरी गुड एंड इट्स वेरी सुटेबल फॉर समर टाइम क्योंकि इससे आपको पसीने वगैरह की प्रॉब्लम नहीं होगी, यू विल नॉट स्वेट एनीमोर. तो फॉर दिस फेस क्रीम आई विल गिव 7 out of 10 एंड देखते हैं क्या रिएक्शन होता है प्रत्यूष का. और आई डोंट नो क्या बोलने वाला है, मैंने अभी तक उसने देखा नहीं है तो मैं उसको दिखा देती हूँ. तुम्हारा वीडियो बन रहा है. हाँ ये देखो एकदम पते की बात की. मैं आज तुम बनी हूँ. और मैं तुम हुई माँ. बाबू मैंने सब तुम्हारे कपड़े तुम्हारे सैंडल तुम्हारा सब कुछ पहना है, कैसी लग रही हूँ? ओ बेटा मौज कर दी. क्या है समझ रहे हो? मैं कैसी लग रही हूँ? मैंने आज तुम्हारा 10 चीज़ें तुम्हारी यूज़ की है. मैंने तुम्हारा फेस वॉश यूज़ किया है, तुम्हारा मास्क D10 वाला,
लिप बाम, डियो, ट्रिमर, ट्रिमर, यस, ट्रिमर, ट्रिमर से क्या किया, शेविंग क्रीम, उसके बाद रेजर, उसके बाद तुम्हारे कपड़े, ओके, उसमें से मुझे सबसे बढ़िया लगा तुम्हारा D10 मास्क, बहुत अच्छा है, और तुम्हारा वो डियो या परफ्यूम जो भी है वो बहुत अच्छा था, और क्या, और तुम्हारा ये घड़ी बहुत अच्छा है. That's an Apple Watch. हाँ वही घड़ी नहीं. हाँ जो भी. अच्छा रिस्पेक्ट वो अच्छा है. और मैं कैसी लग रही हूँ सब चीज करके? मेरे स्किन में ग्लो आया है एकदम. उधार का माल में एकदम टंच. उधार का माल क्या, मैंने मेंस प्रोडक्ट यूज किया है. अब मैं तुम्हारे झुमका वाली सलवार सूट पहनती हूँ. लड़ने क्या लग जाते हो? और मैं तुम्हारा सामान यूज करता हूँ क्या बाबू? ये चैलेंज था. चलो ऐसा चैलेंज कौन दे रहा है, बताना मेरे को कौन है इतना बड़ा.